मसलवा और गील कर रहे। हाँ करी था गील। अरे यार कहाँ गए, कहाँ भाग गए यार तू तो। खसिया आवत था बहुत तगड़ा। एकदम बवाल करे, मसाला गील करे कहते हैं क्या करे भाग के यार। कहाँ गए चलो यार, भाई डरवाई देते यार एकदम से। चलो यार मसाला बनाओ, तू तो एकदम से बहुरान रहा था। पनिया डाले। हाँ चलो। कहाँ गए हो? अरे यार हम छोड़ के अपना मसाला बनावा है। पनिया ठीक है? नहीं ठीक है, फिर से डालो। डालो। छोड़ो यार, एकदम से बहुराएगा यार। अरे यार तोहर खसिया तुम समझ पाते 4-5 बजे ना थे का हो। अरे मिस्त्री बड़गम में फंस गए तो हम का करी? ये तोहर आदत नहीं सही है। तब हम का करी यार? खराब करे एकदम से यार। एकदम से तू बवाल चूतिया कहूँ का हम डाटा दो यार। मिस्त्री खतरा हो यार। अब तू लेबर खतरा करो। गिराक ऊपर से बतुआत हो। मैं तो हम एक टटवा पर ना बोले नहीं मार। कहाँ गए हो? ओ चाचा, अरे यार भाग गए। अरे यार काहे ये फसाई पड़ा हो। पनिया नहीं करत है तो तू पानी निकाल कि पैपिया छोड़ावे छोड़ाओ। गाड़ी कहाँ धुए लग जाओ। अरे यार किसान मनाई हुई अपनो न करी तो ये करबो तो लेबराई करे, लेबराई करो यार। तू तो मरते पगलुआ हो ही में। कहाँ गई बाबू छगड़िया? चालू करो पनिया मारी। अरे हाँ हमारी था यार। जाओ पच्चा पानी चालू करो तो बताइए यार तू कहाँ गए? ओ चाचा चाचा, चलो चलो पहले एक बान है, का बनाओ करे बात। अरे चाचा, अरे यार तू तो बुढ़िया उड़िया फुअर जेबो एकदम से। चटाले रहा हम ना रखे रहन। अरे यार अरे कैसे गए यार? अरे एकदम से मारे वारे प्लानिंग कई के आओ का। अरे मिस्त्री खसिया जान लैली। अरे वो लई ली तो हार हम जानी था मुँह कहाँ गए? अरे यार चाचा कहाँ हो तू? कहाँ गए हो यार? बहुत झरा था। अरे ये कहाँ गए हो यार? झाड़ा फिर गए रहे यार। अरे काम करे तो झाड़ा फिर। कहाँ गए हो? अरे तुम्हें ये बनावे किया कहीं सी। अरे यार यह तो जरूरी है। कहाँ गए? मोजा से लेकर टोपी तक ले लो, बड़ा पेंटी चड्डी बंडी ले लो।